एक डीटीएच फ्री डिश आया था जिसकी में आवाज़ की प्रॉब्लम थी, जो कि आवाज़ सही से आ नहीं रही थी। उसकी टीवी में प्रॉब्लम थी। उसने बोला भाई कोई जुगाड़ बना दे, तो मैंने इसमें लगाया है। ये देखिए 6283 का बोर्ड है एक, जो कि 6283 IC है। इसके कनेक्शन की बात करें, पहले नंबर पे मैंने 12 वोल्ट लिया है, जो कि यहाँ से ले लिया है और ग्राउंड कर दिया है। इसके बाद ये साउंड का आउटपुट मैंने जोड़ लिया यहाँ से, और ये ऑडियो दे दिया यहाँ से ये इस कार्ड पर, और इसका दोनों साउंड का मैंने निकाल लिया है यहाँ से। साउंड का मैंने यहाँ से निकाल लिया है, जो कि आप देख लिए मतलब कितनी आवाज़ अच्छी दे रहा है। देखिए दोस्तों, ये मैंने इसको ऑन कर लिया और आप देखिए दुर्भाग्य से यही हुआ है, यही सब